बा बाप चार छह दस औलाद को पाल देते हैं, लेकिन चार छह बेटों पर माँ बाप के पेट नहीं भरे जाते। बताया है, अरे आई गयो ऐसो समय होते नहीं बूढ़े की सेवा, सेवा नहीं हो रही है। और एक बाप की तस बेटा तो पानी नहीं देवा, एक बाप के तस बेटा कोई पानी को नहीं देवा। एक बाप के दस पुत्र हो परिचित, तो माँ बाप दस बेटों को पाल देते हैं, लेकिन दस बेटों पर तो माँ बाप के पेट नहीं भरे जाते। और जब तक छोरा की शादी नहीं भई, जब तक तो वो मैया ही, और चार दिन तो शादी भई, बाद दिन तो मैया तो बोलबो बंद कर लो छोरा ने। और क्या हुआ है इस कलयुग में, अरे बनी नहीं भाई भाई में। सबसे पहले तो भैया भैया में नंबर नहीं है परिचित महाराज, अरे बनी नहीं भाई भाई में। और भो तेरे घर बर्बादी है गए फिर न लड़ाई में, अरे भो तेरे घर बर्बादी है गए फिर न लड़ाई में। जिन लड़ाई में न जाने कितने घर बर्बाद है गए, भैया भैया में बन रही है। एक भैया पैसा खर्च करके भाई पर पिटाई लगवा रहा है थाने में, एक भैया पैसा खर्च कर रहा है भैया को पिटवाने के लिए परिचित महाराज वो समय। और लड़का जादिन पे ब्याह भयो, अरे नहीं वो मैया से बोली, मैया तो बोलबो बंदे। और ससुरे भी जाई पहुंची सासु से मम्मी कई बोली, और अरे छोड़ी दे मां जाए भाई, अरे छोड़ी दे मां जाए भाई। और अपने भैया छोड़ी बनाई ले साड़ू बड़े भाई, भैया अपने भैया छोड़ी बनाई ले साड़ू बड़े भाई। लेकिन भैया क्या समय आ गया है, भाई भाई में प्रेम नहीं रहा, अपने माँ बाप को बिल्कुल बेटा भूलता जा रहा है। जिस मैया ने ठंड सर्दी में स्वयं गीले में सोई है, बेटा को सूखे में सुवायो है, लेकिन फिर भी उस बेटा को दया नहीं आती परिचित। इतना बेटे के ऊपर माँ का पिता का कर्ज नहीं होता है जितना माँ का कर्ज होता है। पिता के कर्ज से बेटा चुकता हो सकता है, लेकिन माँ का कर्ज कभी बेटा उतार नहीं सकता। अरे मैया सूखे में सुलाती है, मैया बेटा को सूखे में सुलाती है।
अरे कांत सूखे में सुलाती है और सोई जा मेरे लाल मात कीले में सोई जाती है। सो जा बेटा सो जा, बेटा को सूखे में सुलाया और माँ गीले में सो रही है। लेकिन जब बेटा की बहू आ गई तो परिचंद महाराज को यह भी नहीं याद कर रहा है कि मेरी माँ ने कितना कष्ट उठाया है। अरे सोई जा मेरे लाल मात गीले में सोई जाती है, लाला को सूखे में सुला कर माँ गीले में सो जाती है। सो जा मेरे बेटा। अरे मात से तर नहीं सकते हो, अरे मात से तर नहीं सकती हो और मैयानी जन्म दियो भाई क्यों विरल भूलते हो। बोलिए गोविंद भगवान की जय जय श्री। बताया है राजा परीक्षित कभी भी।